कमीनी कुत्ती, मेरे को आ रही है तू तेरी इतनी हिम्मत। मेले में तो मैं भी जाऊंगी तेरे साथ में, चाहे तू ले जाए या मत ले जा। देखो टीचर, माय लाइफ माय रूल, और तुम वो गंदे नाले के फूल। मैं तो चाहूंगी अपने बॉयफ्रेंड के साथ। अरे वाह डैन, बॉयफ्रेंड के आते से ही बहन को भूल गई तू। अपनी बड़ी बहन को हाँ भूल गए, मैं तो चाहूँ क्या कर लोगे मेरा। ये पूरी चुपचाप घर पे बैठ, शादी की उम्र में लोंडो के साथ में घूम रही है तू। लोंडो के साथ जा जाके तूने पूरे परिवार की बेइज्जती करवा दी है चुड़ैल, पूरे मोहल्ले में। मेरे तो हाथ पीले करवा के तेरी शादी करवा देंगे दीदी, तुम बना लो ना बॉयफ्रेंड। अरे क्यों लड़ते हो दोनों? जी चाची, आपके वाइफ को समझा लो वरना यही ढेर कर दूंगा। हम जली उल्टा तू मेरे को ढेर करेगी, ज्यादा मुंह चला रही है, अभी तेरा मुंह तोड़ती हूँ। देती अब ऐसा है कि पीछे हट जाओ और ना गोली चल जाएगी। वाह अरे करमजली, बॉयफ्रेंड के पीछे बहन को गोली मारेगी तू, वाह।